शीत दिन समस्त को भल लगुले यही दिन में छोटू बड़ प्रायतः समस्ते थंडा काश आदि समस्या भोग करि शीत आरंभ हेउ थंडा काश छिंक आदि समस्या आम मान आरंभ हो जाए किंतु केवल जे शीत दिन आसिले ही थंडा काश आरंभ हुए ताहा नुहे गरम दिन में समस्या देखा जाई परिबो कहीं थंडा हवा पछरे कौनसी गोटे निर्दिष्ट कारण किंबा निर्दिष्ट भाइरस न थाए भिन्न भिन्न भाइरस जोगु मध्य लोक माने एही समस्यार सम्मुखीन होइथांती तेणु यार कौनसी निर्दिष्ट औषध न थाए रोगी शरीर देखा जाउथबा लक्षण अनुसार मेडिसिन दिया जाइथाए तेणु चिकित्सा पूर्व ताहार प्रतिशोधक नेबा ही बुद्धिमतार परिचय अटे लोकंक कहवा अनुसार थंडा काश रोग नुहे किंतु जी भोग करे से ही जाने यार कष्ट कौन अटे तेणु प्रथमे घरोई उपाय यार अस्त्रोपचार करने उचित प्रथम महू सेवन करंतु आंटीभाइरस एवं आंटीबैक्टेरिया गुण रे भरपूर अटे महू थंडा हेबा समय आपण दिन को अति कम 2 ରୁ 3 चामच लेखा महू सेवन करने आरंभ कर दियंतु आपण चाहिए उषुम क्षीर रे मध्य महू को गोलाई पी पारिबे किंतु काश समस्या थिले क्षीर सेवन को एड़ाई पारिबे यह व्यतीत जितेबेले भी शोष लगे उषुम पानी पीवा को चेष्टा करबा उचित यह द्वारा थंडा काशी सर्दी समस्या बहु मात्रा रे भल हो जिवो द्वितीय महू एवं अदारे पोस्त चा अदारे आंटीभाइरस एवं आंटी इन्फ्लामेटरी गुण रे भरपूर थाए फल यह सेवन करने द्वारा तंटी छाती मुंडरे होथबा बिंधारु बहुत मात्रा रे उपशम मिली थाए यह व्यतीत थंडा संक्रमण को बढ़ाउथबा भाइरस को मध्य यह मूलरू नाश करिथाए महू एवं अदा मिश्रित चाहा पोस्ती निमंते प्रथमे 1 कप पानी नियंतु आधा इंच अदा खंड 1.5 चामच महू नियंतु प्रथमे पानी गरम करंतु पानी गरम हवा पर सेतिरे अदा छेची पकाई 2 मिनिट पर्यंत फुटांतु या को हल्का ठंडा करी सेतिरे 2 चामच महू मिसांतु ठंडा हेबा समय दिन को 2 थर या को पी पारिबे तृतीय गर्गलिंग सहित गरम बांफ नियंतु ठंडा काश हेले गर्गलिंग करबा बा गरम बांफ नेबा द्वारा एही समस्यार समाधान होइथे या द्वारा ठंडा बंद नाक समस्या दूर हेबा सहित तंटी दरज एवं मुंड बिंधारु मध्य बहु मात्रा रे आपण मानको आराम मिली पारिबो धन्यवाद आम सहित थिबाकू आशा करूछु आपण आम वीडियोटी को उपभोग करछंती जदि आपण को यह भल लागितिला तेबे लाइक शेयर सब्सक्राइब करबा को भूलंतु नहीं आमे आपण को कमेंट बा मतामतर अपेक्षा रे रहूछु परवर्ती वीडियो पय जड़ित रहंतु एवं आसंता समय पर्यंत आपण को ऊपर महाप्रभु जगन्नाथन को आलोक वर्षा हेउ।